हमारे देश की एक संस्था है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि एसएससी। हमारे देश का सबसे बड़ा भर्ती आयोग। इसका काम होता है कि केंद्र सरकार के विभागों में खाली पड़े पदों को भरने के लिए वैकेंसी निकालना, समयबद्ध और निष्पक्ष तरीके से एग्जाम कराना, योग्य उम्मीदवारों को भर्ती करना। लेकिन इस परीक्षा की तैयारी करने वाले अभ्यर्थी अक्सर एसएससी की निष्पक्षता और समयबद्धता पर सवाल खड़े करते रहे हैं। ताजा मामला CHSL 2018 का है। CHSL यानी कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल एग्जाम, जिसके रिजल्ट का इंतजार पिछले 6 महीने से अभ्यर्थी कर रहे हैं। आपको बताते हैं पूरा मामला क्या है। सरकारी विभागों में भर्ती के लिए एसएससी 3 अहम एग्जाम कराती है। पहला MTS यानी कि मल्टी टास्किंग स्टाफ एग्जामिनेशन। ये एग्जाम अलग अलग मंत्रालय और विभागों में ग्रेड C नॉन क्लर्क की भर्ती के लिए होता है। दूसरा CHSL, इससे केंद्र सरकार लोअर डिविजनल क्लर्क, पोस्टल असिस्टेंट, कोर्ट क्लर्क और डेटा एंट्री ऑपरेटर जैसे पदों के लिए भर्ती करती है। और तीसरा होता है CGL यानी कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन। इसके जरिए केंद्रीय मंत्रालय और विभागों में B और C ग्रेड के अधिकारियों की भर्ती होती है। आज हम बात कर रहे हैं CHSL 2018 की। 5000 से अधिक पदों पर भर्ती के लिए 5 मार्च 2019 को एसएससी ने CHSL 2018 का नोटिफिकेशन निकाला। जुलाई 2019 में टियर 1 के एग्जाम हुए। इसमें करीब 13 लाख अभ्यर्थियों ने हिस्सा लिया। रिजल्ट 2 महीने बाद यानी सितंबर में आ गया। 29 सितंबर को टियर 2 की परीक्षा हुई, जिसका रिजल्ट आया फरवरी 2020 में। इसके बाद टियर 3 हुआ 26 नवंबर 2020 को। इसमें करीब 32,000 अभ्यर्थी शामिल हुए। परीक्षा में शामिल हुए नितिन बताते हैं, नवंबर 2020 में टियर 3 का टेस्ट हुआ। इसमें 10 मिनट का टाइपिंग टेस्ट होता है। ये क्वालिफाइंग होता है। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है। टाइपिंग टेस्ट हुआ था 26 नवंबर 2020 को। 6 महीने से ज्यादा का समय हो चुका है। अभी कुछ पता नहीं कि रिजल्ट आएगा या फिर नहीं आएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब स्टार्ट होगा, कोई भी जानकारी नहीं है। अभ्यर्थियों का कहना है कि 10 मिनट के टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट 2 मिनट में आ जाता है, लेकिन इसे जारी करने में एसएससी 6 महीने से ज्यादा का समय ले चुका है। इसके बावजूद ये साफ नहीं है कि रिजल्ट कब आएगा। रिजल्ट का इंतजार कर रहे कुश मिश्रा बताते हैं, हम बहुत सारे लोग हैं जो इसकी वजह से परेशान हैं, फ्रस्ट्रेटेड हैं। इतनी देर क्यों हो रही है ये जानने के लिए जब हम कॉल करते हैं तो बताया जाता है कि आप वेबसाइट चेक करते रहिए, हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। अब वेबसाइट चेक करते रहने से ही तो रिजल्ट आएगा नहीं ना। रिजल्ट तो तब आएगा जब आप अपलोड करेंगे। आपको कुछ तो बताना चाहिए कि हम इस समय देंगे रिजल्ट। एसएससी जो कैलेंडर जारी करती है उसमें बताया था कि 30 जून को CHSL 2018 का फाइनल रिजल्ट दे देंगे। अब 20 दिन बचे हैं। जब टियर 3 का रिजल्ट ही नहीं आया है तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने का सवाल ही नहीं उठता। तो उसके बिना 30 जून को रिजल्ट कैसे देंगे। CHSL 2018 का रिजल्ट मांग रहे अभ्यर्थी सोशल मीडिया पर लगातार कैंपेन चला रहे हैं। जल्द से जल्द रिजल्ट जारी करने की मांग कर रहे हैं, लेकिन एसएससी की ओर से अब तक इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। हमने भी उनसे CHSL के रिजल्ट के बारे में पता करने की कोशिश की, लेकिन एसएससी की ओर से कोई जवाब हमें नहीं मिल पाया। आपके लिए ये तमाम जानकारी लाए हैं हमारे साथी गौरव। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए दी लल्लन टॉप। शुक्रिया।